الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم بزرگان محترم عزیز دوستو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم نے ماہ مبارک رمضان المبارک کو خیر و عافیت کے ساتھ گزارا اب اشہر حج اور جو ہے جس میں آدمی حج کا احرام باندھتا ہے وہ ایام شروع ہو گئے ہیں الحج و اشہر معلومات حج کے چند مشہور مہینے ہیں شوال ذی قعدہ ذی الحجہ یعنی اگر کوئی آدمی حج کا احرام باندھنا چاہے تو اس مہینے سے جو ہے وہ باندھ سکتا ہے تو ایام حج یعنی اشہر حج جو ہے وہ شروع ہو گئے ہیں اسی لیے کہ انسان جب کسی کی یاد کے اندر سرگشتہ ہوتا ہے تو پہلے تو کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے دیکھا ہوگا ہے نہیں دنیا کے دیوانے جو ہوتے ہیں ان کو نہ کھانے کی پرواہ ہوتی ہے نہ پینے کی پرواہ ہوتی ہے بس تو اللہ کے دیوانے بھی ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے پہلے رمضان کے ذریعے سے ان کو کھانے پینے جو ہے وہ چھوڑنے کی مشق کروا دی اب روحانی کیفیات ان کے اندر جب پیدا ہو گئی تو اب جو ہے اس کے گھر کے چکر لگانے کے اندر جو ہے وہ مست ہو جاتے ہیں تو اس لیے جو ہے اشہر یعنی رمضان کے بعد جو ہے اشہر حج کی ابتدا ہو جاتی ہے بہرحال اللہ تعالیٰ جن حضرات کو اس سرزمین کی اور اس مقدس جگہ کی زیارت مقدر فرمائی ہے اللہ تعالیٰ ان کے لیے جو ہے وہ منظور فرما دے اور ہر مسلمان اپنے اپنے وقت پر جو ہے وہاں پر پہنچ جائے بہرحال جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ رمضان مبارک جب ختم ہو جاتا ہے تو پھر نفسانی شہوانی چیزیں جو ہے وہ وجود پذیر ہو جاتی ہیں چونکہ روزے کے اندر آدمی کے اندر جو نفس کنٹرول میں تھا اب اس وہ تھوڑا بے قابو ہو جاتا ہے تھوڑا نہیں بلکہ اور زیادہ بے قابو ہو جاتا ہے اور بڑے بڑے شیاطین جو قید کر دیے گئے تو وہ بھی چھوٹ جاتے ہیں اب دونوں جو ہے وہ جب دونوں کی طاقت مل جاتی ہے تو انسان اس کے سامنے اپنے ہتھیار ڈال دیتا ہے لیکن اگر رمضان کے اندر اس نے اپنی صحیح تربیت کی ہوگی اور اپنے آپ کو کنٹرول کیا ہوگا تقوی والی صفت پیدا کی ہوگی تو انشاءاللہ العزیز اس کے لیے گناہوں سے بچنا کوئی مشکل کام نہیں بہرحال یہ صورت جو رمضان المبارک سے پہلے ہم نے یہ سلسلہ شروع کیا تھا تو یہ آخری صورت ہے جو قرآن کریم کی آخری صورت کہلاتی ہے تو میں نے مناسب سمجھا کہ آج اسی کے متعلق کچھ چیزیں عرض کر دوں دعا فرمائے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سن کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے پہلے تھوڑی سی آپ کی توجہ اس طرف مبذول کرنا چاہوں گا کہ یہ قرآن کریم کی آخری صورت ہے اور قرآن کریم کی جو پہلی صورت ہے تو دونوں کے الفاظ اور معانی کے اندر جو ہے کس قدر جو ہے وہ ربط ہے اور کس قدر مناسبت ہے مثلا یہاں پر اللہ رب العزت فرما رہے قل اعوذ برب الناس آپ کہہ دیجئے کہ میں پناہ میں آتا ہوں پناہ لیتا ہوں لوگوں کے رب سے تو سورہ فاتحہ کی ابتدا کس سے ہو رہی ہے الحمدللہ رب العالمین تو وہاں پر بھی ابتدا رب سے ہے
और यहाँ पर भी रब से है, तो मुनासबत जो है अल्फाजी एतबार से भी जाहिर है। कुल अऊदु बि रब्बिन नास मलिकिन नास, लोगों के बादशाह से। तो वहां पर क्या था, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन, तो वहां पर भी मालिक होने का जिक्र है और यहां पर जो है मलिक होने का भी जिक्र कर दिया गया। कुल अऊदु बि रब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास, जो लोगों का माबूद है। तो सूरह फातिहा में इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो जो गोया माना और मफहूम यहाँ पर पाए जा रहे हैं वही सूरह फातिहा की इब्तिदा के अंदर पाए जा रहे हैं। और वहाँ पर सूरह फातिहा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ये तालीम दी कि तुम सीधे रास्ते को तलब करो, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लदीन अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूब अलैहिम वलद्दालिन, और जो गलत रास्ते है उससे पनाह मांगो। तो यहाँ पर कुल अऊदु बि रब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, कि तुम पनाह में किस चीज़ से पनाह जो है वो ले रहे हो, वसवसा डालने वाले के शर से जो पीछे हट जाने वाला है। अल्लज़ी यवसविसु फी सुदूरिन नास, जो लोगों के सीनों के अंदर वसवसे डालता है। और ये डालने वाले दो किस्म के हैं, मिनल जिन्नति वन्नास, जिन्नात में से भी और इंसान में से भी। बहरहाल जैसे कि आप हजरात को इल्म है कि ये दो सूरतें कुल अऊदु बिरब्बिल फलक और कुल अऊदु बिरब्बिन नास, ये जो है पहली सूरत के अंदर मखलूक के शर से, मखलूक के अंदर जो सहर करने वाले, जादू करने वाले या वसवस जो ज़ाहरी तौर पर नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो कुल अऊदु बिरब्बिन फलक के अंदर जो है हमें तालीम दी गई थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से कि तुम्हें जिस्मानी तौर पर और जो है वो रूहानी तौर पर कोई अज़ियत पहुंचाए तो ये सूरत जो है वो पढ़ी जाए, और बातिनी तौर पर रूहानी तौर पर अगर कोई जो है पहुँचाता है अज़ियत, उससे मुराद शैतान है, तो उससे पनाह मांगने के लिए जो है सूरह रास है। और दोनों सूरतों का पढ़ना ये सहर और सिफली जो चीज़ें होती है उसके लिए बहुत बड़ा जो है वो मुजर्रब और जो है वो तासीर वाला अमल है और इसके अंदर बड़ी काट है। बहरहाल अब फिर से जो है इसका थोड़ा और डिटेल और मीनिंग जो है वो आप समझते चले जाएं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने हबीब के ज़रिए से पूरी उम्मत को बता रहे हैं, कुल आप कह दीजिए मैं पनाह मांगता हूँ किस चीज़ से, शैतान के वसवसे से। शैतान जो है वसवसा डालता है और पीछे हट जाता है, इसलिए सूरह इब्राहिम के अंदर शैतान जब क़यामत के दिन लोग शैतान को ताना देंगे कि तूने हमें वसवसा डालकर हमें गलत रास्ते पर डाला था, तो शैतान कहेगा मुझे मरामत मत करो, मैंने तो सिर्फ तुमको कह दिया था, वसवसा डाल दिया था, मैंने ये तो मजबूर नहीं किया था कि तुम करो, गुनाह तो तुमने किए, मैंने तो सिर्फ जो है तुमको जो है हवा दी थी, इशारा कर दिया था, तो कसूर किसका है, तुम्हारा है, मुझे क्या मलामत करते हो, मलामत तो अपने आप को करो। तो उस वक्त अभी जो है वहाँ पर अब जो है वो जान छुड़ाएगा और हमारे जो है हमारे ऊपर ये सब आने वाली चीज़ है। तो कुल अऊदु बि रब्बिन नास, आप कह दीजिए मैं पनाह मांगता हूँ लोगों के रब से। ये इल्मी चीज़ है यहाँ पर, लेकिन मुनासिब है कि मैं उसका जिक्र करूँ। यहाँ पर पांच मरतबा लफ्ज़ नास का इस्तेमाल हुआ है, कुल अऊदु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी यवसविसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन्नास। तो नास के माने आते हैं लोग, आदमी। तो आप कह दीजिए मैं पनाह मांगता हूँ लोगों के रब से, लोगों के रब से। तो आम मानना तो यही है, लेकिन इल्मी एतबार से है कि यहाँ पर नास से मुराद जो है वह बच्चे लिए जा सकते हैं, क्योंकि लफ्ज़ रब तरबियत के लिए आता है और इब्तिदा में तरबियत और रबूबियत की ज़्यादा ज़रूरत पेश आ जाती है बच्चे के लिए। तो रब के बारे तो आप जानते ही हैं कि किसी चीज़ को इब्तिदा से लेकर इंतहा तक पहुँचा देना, इसलिए ये कमाल सिफत जो है वो बार ताला के अंदर है। इसलिए आलम अरवाह के अंदर जबकि इंसान
का गोया जिस्मानी तौर पर वजूद नहीं था, अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुश्त से चूटी के शक्ल के अंदर तमाम इंसानों की रूहों को निकाला था और उस वक्त हमसे एक अहद लिया था, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा पालनहार नहीं हूं। तो सब ने कहा था कालू बला, आप कहेंगे हमें तो याद नहीं, याद नहीं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अंबिया अलैहिस्सलाम के जरिए से बता दिया और कुरान करीम के अंदर तो ये पूरा वाज़ह है। तो वो अगर याद नहीं है तो हमें कुरान करीम के जरिए से इसका इल्म हो गया, तो वहां पर हमने ये अहद किया था कि आप ही हमारे रब है, ठीक है। लेकिन दुनिया में आने के बाद जैसे उम्र का तकादा हो जाता है तो कोई जो है डिग्री को रब बना देता है, कोई जॉब को, कोई शॉप को, पता नहीं किस चीज़ किस को रब, वो तो एक ज़रिया है, हकीकी रब जो है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत है। इसलिए कब्र के अंदर जब मैयत को रखा जाता है तो उसके तीन सवाल होते हैं, उसको तीन सवाल किए जाते हैं उससे, मर रब्बुक, सबसे पहला सवाल होता है मर रब्बुक। और नमाज के अंदर इसी की मशक कराई जा रही है, सूरह फातिहा में अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, रुकू में गए तो क्या पर कौन सी तस्बीह पढ़ते हैं, सुबहान रब्बियल वहां पर। लेकिन हमारी नमाज ही अल्लाह हिफाजत फरमाए कि चलो गनीमत है, अप एंड डाउन टच द ग्राउंड, कुछ तो पढ़ ही लेते हैं लेकिन कभी कभी मानी की तरफ भी हम गौर करें तो फिर नमाज का लुत्फ जो है वो बढ़ जाएगा। और सजदे में गए तो फिर क्या कहते हैं, सुबहान रब्बियल, तो वहां पर भी रब है, क्याम में भी, रुकू में भी, सजदे में भी, तो हर जगह पर रब। और इस दरमियान की जो है आसमान और जमीन के बीच में हिस्सा जो है, इसके अंदर रबूबियत का जो हमने इकरार किया था उस यकीन को हमें पैदा करना है। तो कब्र के अंदर जब ये तीन सवाल हो गए, उसमें पहला सवाल मर रब, तो मामला जो है फिर आगे आसान हो जाएगा, जिसकी तफसीर अहादीस के अंदर मौजूद है। तो कुल अऊदु बिरब्बिन नास, अब कह दीजिए मैं पनाह मांगता हूं लोगों के रब से, मलिकिन नास, जो लोगों का बादशाह है। तो यहां नास से मुराद तमाम लोग हैं, लेकिन इसमें जो है जवान मुराद लिए जा सकते हैं, मुफस्सरीन कह रहे हैं, क्योंकि जब बादशाह होता है, सियासत होती है, तो वो उसके अंदर जो है ऐसे लोगों पर होती है जो मतलब उम्र के एतबार से जो है बड़े जो है किस्म के हो जाते हैं, उसको कहा। तो मलिक इन्नास, और हकीकी बादशाह अल्लाह रब्बुल इज्जत है। इलाहिन नास, और पना मांगता हूं लोगों के माबूद से। तो रब, मलिक और इलाह, और ये तीनों सिफत बारे ताला के अंदर कामिल दर्जे की मौजूद है। जो रब होता है वो भी लुक अफ्टर करता है, जो बादशाह होता है वो रियाया की लुक अफ्टर करता है, और जो माबूद होता है अपने आबिद और जो है इबादत करने वालों के लिए अफ्टर करता है। तो कुल अऊदु बिरब्बिन नास, मलिकिन नास, इलाहिन नास। अब देखिए पनाह तो एक चीज से मांगी जा रही है, सिक्योरिटी एक चीज से मांगी जा रही है, लेकिन अल्लाह की सिफात कितनी जिक्र की जा रही है, तीन तीन सिफात जिक्र की जा रही है। पता चला कि ये जो है अहम और इंपॉर्टेंट चीज है। कुरान करीम के अंदर आप जो भी सूरत उठाएगी तकरीबन हर सूरत में हमें यह बात बताएगी, इन शैतान लकुम अदुव मुबीन, शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। और इसी दुश्मन ने जो है हजरत आदम अली इस्लाम को, हजरत हव्वा अली इस्लाम को जन्नत से निकाला था, तो ये हमारा खैरखा तो हो नहीं सकता है। तो ये जरूर जो है राह रास्त से हटाने की कोशिश करेगा, और ये कसम खाकर आया है कि मैं आगे से पीछे से दाएं से हर जगह से इनको बहकाने की कोशिश करूंगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया इन इबादी लैस लका अलैहिम सुल्तान, लेकिन जो मेरे परफेक्ट बंदे होंगे, जो मेरी अहकामात पर चलने वाले होंगे, जो तकवे वाली जिंदगी गुजारने वाले होंगे, उस पर तेरा दाव नहीं चलेगा। और उसकी आसान तदबीर यह है कि आदमी अल्लाह की पनाह में आ जाए। जैसे आपने देखा होगा जब बच्चे रास्ते में चलते हैं और उनके साथ उसके पेरेंट गार्डियन होते हैं, तो बच्चे आपस में शरारत करते हैं, तो अब जिसके पेरेंट और गार्डियन नहीं है तो वो क्या करते हैं कि जब सामने वाला बच्चा उसको तकलीफ पहुंचाने की कोशिश करता है, ये तो सीधा कहाँ आता है, माँ बाप की गोद में आकर जो है वो पनाह लेके बस जो है अपनी हिफाजत कर लेता है। तो शैतान चाहे कितनी कोशिश करें,
जब आदमी अल्लाह ताला की हिफाजत में आ जाएगा तो शैतान का वसवसा क्या है, इन्न कैद शैतान कान ज़ईफा, शैतान की तदबीर बहुत कमजोर है। जब आदमी अल्लाह की हिफाजत में आ जाएगा, इसलिए कुरान करीम के पढ़ने के वक्त क्या फरमाया, फ़ैदा क़रात अल कुरान फस्तईद बिल्ला, जब कुरान करीम तिलावत करो तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लिया, इसलिए कि ये तुम्हें तिलावत करने नहीं देगा। नमाज जब आप पढ़ोगे तो जैसे आप नमाज की नियत करोगे तो वसवसे आना शुरू हो जाएंगे, इसलिए अजान से शैतान डरता है और भागता है। इसलिए कि अजान क्या है, दावत है, अल्लाहुम्मा रब्ब हादी दावती ताम। लेकिन जैसे ही इकामत हो गई तो इकामत के बाद फिर वसवसे आना शुरू हो जाएंगे, तो वसवसे आएंगे और उससे जो है बचने की तदबीर क्या है, अल्लाह तबारक व तआला से पना। तो इंसान के जो जाहिरी दुश्मन हैं उसके बारे में तो फरमाया इदफा बिल्लती ही अहसन, कि उनके साथ हुस्न अखलाक से पेश आ जाओ, हुस्न तदबीर से पेश आ जाओ, फ़ैदल लदी बैन को बैन हो अदावतुन का अन्नहु वलीयुन हमीम, तो वो तुम्हारा दुश्मन जो जानी दुश्मन है वो तुम्हारा वली हमीम बन जाएगा, वो तुम्हारा गहरा दोस्त बन जाएगा। तो ज़ाहिरी दुश्मन से बचने के लिए हुस्न अखलाक की तालीम दी गई, और जो बातनी अंदर वाला शैतान है, अंदर वाला जो है दुश्मन है, जो हमें दिखाई नहीं देता, जो बाहर से वसवसे डालता है, उससे पनाह मांगने की शक्ल क्या है कि अल्लाह ताला की हिफाजत और उसके इसमें आ जाओ, तो बस वो उससे आप बच जाओगे। मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, किस चीज से पनाह मांगी जा रही, वसवसा डालने वाले के शर से, मिन शर्रिल वसवास, यानी इसका काम ही वसवसे डालना है। हदीस पाक के अंदर फरमाया इन शैतान यजरी मिनल इंसान मजरत दम, इन शैतान इंसान के बॉडी के अंदर ऐसा चलता है जैसे इंसान के बॉडी के अंदर खून चलता है, पूरे जिस्म के अंदर जैसे खून दौड़ता है, ये इसको इतना जो है वो ये दिया गया पावर कि वो इसी तेज़ी के साथ जो है पूरे इंसान बदन के अंदर वो दौड़ता है, और हर इंसान के साथ एक फरिश्ता है और हर इंसान के साथ जो है एक उसा करीर मिनल जिन, एक शैतान भी हर वक्त रहता है। तो जब बुरे वसवसे आ जाए तो समझ लो कि शैतान की तरफ से है, और जब अच्छे ख्यालात आ जाए तो समझ लो कि ये करीनुम मिनल मलक की तरफ से है। तो आदमी अपने आप को हमेशा अलर्ट और चौकन्ना रखने की कोशिश करे, कभी मुतमईन ना हो जाए कि मैं तो बहुत कुछ जो है बन गया, नहीं, अल्लाह ताला ही अगर हिफाजत करे तो आदमी बच सकता है, वरना ये तो पूरी कोशिश लगाएगा, आखिरी वक्त तक लगाएगा, इसलिए आखिर तक आदमी जो है इससे बचने की कोशिश करे। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, एक मरतबा हजरत सहाबा ने फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ऐसे वसवसे आ रहे हैं कि जिसको हम जुबान से भी बोल नहीं सकते, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या आपको ये वसवसे आ रहे हैं, तो फरमाया ज़ाक सरीहुल ईमान, ये वसवसों का आना ये ईमान की अलामत है। क्यों, अगर ईमान ना होता तो वसवसे ही ना आते। इसी तरीके से बाद मरतब हम सोचते हैं कि हम नमाज तो पढ़ रहे हैं लेकिन नमाज में हमारा ध्यान तो सब जगह चले जाता है, अभी तो हमने अल्लाह अकबर कह के पीछे डाल दिया था, जैसे आगे कर दिया तो फिर वो वसवसे आने शुरू होते। तो वसवसे का आना बुरा नहीं है, उसके ऊपर ध्यान को जमाना या कसदन जानबूझकर जो है वो प्लानिंग करना ये बुरा है। वसवसे तो आएंगे, चोर कहाँ जाएगा, जहां पर कुछ माल पानी हो, तो शैतान वहीं पर तो हमला करेगा जहां पर जो है कुछ आदमी इबादत कर रहा हो। तो नमाज में तो वसवसे डालेगा, बाहर क्यों डालेगा, इसलिए कि वहां तो हम दूसरी चीजों में लगे रहते हैं। तो वसवसे का आना बुरा नहीं है, उसके ऊपर ध्यान का जमाना ये बुरा है। अगर वसवसा आ जाए फिर से आप तवज्जो करें और सोचें कि मैं क्या कर रहा हूँ, फिर नमाज के अंदर जो आप पढ़ रहे हैं उसकी तरफ ध्यान रखें, या इमाम पढ़ रहा है उसकी तरफ ध्यान लगाइए, तो वसवसे जो है वो ख़त्म होना जाएगा। तो बहरहाल, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तो फरमाया ज़ाक सरीहुल ईमान, और दूसरे फरमाया फस्तईद बिल्लाह व इम्मा यंज़ग़न्नक मिनश शैतानि नज़्ग़ुन फस्तईद बिल्लाह, अगर शैतान तुम्हें उछकने की कोशिश करे और वसवसे डालें तो उससे पनाह मांगो, अल्लाह ताला की पनाह में आ जाओ उसकी, तो तुम इस शैतान से बच सकते हैं। तो अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन्नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, तो वसवास वसवसे डालने वाला है।
الخناس، خنس یخنسو کے معنی آتے پیچھے ہٹ جانا. شیطان کا ایک کام تو یہ ہوتا ہے کہ وسوسے ڈال کر پیچھے ہٹ جاتا ہے، اور دوسرا مفسرین یہ بتاتے ہیں کہ جب آدمی اللہ کے ذکر کے اندر مشغول ہو جاتا ہے تو پھر شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے، وہ سوچتا ہے کہ میرا داؤ یہاں پر چلنے والا نہیں، اور انسان جیسے ہی غافل ہو جاتا ہے پھر وہ اپنے وسوسے شروع کر دیتا ہے. اس لیے رمضان کے اندر کیا ہوتا ہے، انسان کھانے پینے سے جب بچتا ہے تو برے وسوسوں سے بھی بچتا ہے، تو اب اس کا جو ہے داؤ بہت کم چلتا ہے. تو الذی یوسوس من شر الوسواس الخناس، تو خنس یخنس، خناس کے معنی پیچھے ہٹ جانے والا. تو جیسے آدمی گناہوں کے اندر مبتلا ہو جائے یا وسوسے آنا شروع ہو جائے، تو وسوسے کے بعد وہ ذکر اللہ میں اور نیکی میں مشغول ہو جائے، وسوسے ختم ہو جائے گی. اگر گناہ ہو گیا ہے، گناہ اگر اس نے چھپ کر کیا ہے، تو پھر توبہ بھی چھپ کر کرے، یعنی جو ہے اور نیکی بھی جو ہے وہ چھپ کر کرے. اور اگر گناہ اس نے اعلان کیا ہے تو اس کے بدلے کے اندر نیکی بھی ایسی کرے جو لوگوں کو دکھائی دے رہے ہیں، تو اس کی تلافی اس طریقے سے ہو جائے. تو من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس، اس کا کام کیا ہے، یہ لوگوں کے سینوں کے اندر جو ہے وسوسے ڈالتا ہے، برے خیالات ڈالتا ہے. تو برے خیالات لائے گا، برائیوں کے خیالات اور جو ہے وہ اس کے خیالات لائے گا، تو اس وقت پناہ میں کیا آنا ہے، اللہ رب العزت کی پناہ میں آ جانا ہے. تو اس طریقے سے شیطان کی جو ہے وسوسے سے ہم محفوظ ہو جائے گی. الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، اور جس طریقے سے یہ کام یعنی وسوسے کے ڈالنے کا کام کون کرتا ہے، شیطان کرتا ہے، اسی طریقے سے بعض انسان جو بظاہر تو انسان ہیں لیکن وہ خیالات کے لحاظ سے اور ان کے اطوار کے اعتبار سے وہ گویا شیاطین ہی ہیں. من الجنتی والناس، اس سے پتا چلا کہ برے لوگوں سے بچنا بھی ضروری ہے، بروں کی صحبت میں رہ کر آدمی برا بنتا ہے. حدیث پاک کے اندر بھی اس کو جو ہے بڑے اچھا جو ہے مثال کے ذریعے سے سمجھایا گیا ہے، اور شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے غالباً فرمایا، صحبت صالح ترا صالح کنن، صحبت طالح ترا صالح کنن، اچھوں کی صحبت اچھا بناتی ہے اور بروؤں کی صحبت برا بناتی ہے. خاص طور سے جوانوں کو، بچوں کو اچھے ماحول اور انوائرمنٹ میں رکھنے کی ضرورت ہے. اگر ان کو اچھا ماحول ملے گا تو یہ اچھے بنیں گے، اور اگر ان کو برا ماحول ملے گا تو برائی کے اندر چلے جائے گی. حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو ایک اور دوسری مثال سے سمجھایا، پسر نوح با بدا بنشس، خاندان نبوتش گم کر، سگے اصحاب کہف رو دے چند، پے نیکا گرفت مردب. کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا بیٹا بروں کی صحبت میں رہا تو نبوت کے فہرست اور لسٹ کے اندر سے وہ نکل گیا. یہاں تک کہ جو ماہر نفسانیت ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ بچے کے سامنے بڑا کوئی ایسی حرکت نہ کرے کہ جس کی وجہ سے اس کے اخلاق پر افیکٹ کرے، اس لیے کہ بچہ ہر چیز کی کاپی کرتا ہے، اور بسا اوقات جو ہے بڑے والدین اور گارڈین کہتے ہیں کہ یہ تو ہم نے ویسے مذاق بھی کیا تھا. آپ چاہے مذاق میں کریں لیکن وہ اس کو حقیقت سمجھے گا. اس لیے محدثین کے نزدیک ایک اصول ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو فرمایا، کہ ایک والد یا والدہ نے جو ہے اپنے بچوں کو بلایا اور اسے کہا کہ میں تجھ کو کچھ دینا چاہتی ہوں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ نے کیا ارادہ کیا تھا؟ کہا کہ میں کچھ دینا چاہتی تھی. فرمایا اگر دینے کا ارادہ نہیں کیا ہوتا اور تم ویسے ہی اس کو کہتے تو یہ جھوٹ میں داخل تھا. محدثین کہتے ہیں کہ اسی طریقے سے جس آدمی نے مذاق میں بھی جھوٹ کہہ دیا ہو تو اس کی حدیث کا اعتبار نہیں ہوگا. اس لیے بچوں کے لیے، جوانوں کے لیے خاص طور سے اچھے انوائرمنٹ کے اندر رہنے کی ضرورت ہے. الحمدللہ اس ایک مہینے کے اندر ہم ایک ملکی اور روحانی جو ہے وہ مہینے کے اندر تھے، تو گناہوں سے بچنا ہمارے لیے آسان تھا. اب اس کے بعد جو ہے وہ پورے شیطان اور نفس جو ہے پوری کوشش کرے گا، تو اس کی آسان تدبیر کیا ہے کہ ہم اس سورت کو پڑھے اور جو ہے شیطان سے بھی پناہ میں آ جائے اور اسی طریقے سے دوسری چیزوں سے پناہ بھی آ جائے. اللہ رب العزت جو ہے ہم سب کی شیطان اور نفس سے حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.